कोशिश जारी है। ये बारिश आ रही है ना, तो कुछ तेज तो कुछ तेज हरा दी भयंकर दर्शन आए 4:30 बजे से लगने हम मार्केट में जाकर ना लेकर आना पड़ा, मुझे टाइम लग गया 1 घंटा। तो फिर आराम तो से कदे भी बैठा ना आवे नहीं तो लेना तो था कदे न कदे तो थोड़ी है बाहर का काम ही तो